अरे वाह देखो बच्चों ये क्या है। अरे वाह कितनी प्यारी गाड़ी है। देखो बच्चों ये तो फायर है बच्चों, फायर ट्रक है। देखो उसके सामने की लाइटिंग भी जलती है बच्चों। देखो अरे वाह ओ ये कहाँ कहाँ घूम रहा है। देखो बच्चों ये रिमोट से चलता है। चलो इसे रिमोट देखते हैं इसका कैसा है। देखो बच्चों चलो इसका रिमोट भी देखेंगे कैसा लगता है। देखो बच्चों ये इसका रिमोट है। अरे वाह कितना प्यारा रिमोट। देखो बच्चों अरे वाह बैक करो। देखो ओ अरे वाह कितना प्यारा लग रहा है। देखो बच्चों उसके सामने की लाइटिंग भी जलती है बच्चों। देखो अरे वाह कितना गजब का है। और देखो इधर पानी फेंकता है बच्चों, ये आग बुझाने में काम आता है। देखो अरे वाह देखो पानी भी निकल रहा है बच्चों। अरे वाह किस किस को ट्रक अच्छा लगा बच्चों। देखो फायर इंजन होता है बच्चों। देखो ये क्या लिखा हुआ है सेफ्टी फर्स्ट। अरे वाह कितना प्यारा है। अरे वाह देखो जेसीबी तो मट्टी भर रही है बच्चों इधर ट्रक में भी। अरे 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 वाह देखो ये क्या है, मछली भी है छोटी सी। अरे रुको भाई जेसीबी वालों मछली दब जाएगी। रुको रुको हमने इसको रोक दिया है बच्चों। चलो इसको ट्रक भी आगे हो गया। अरे वाह चलो इसको मछली को निकालते हैं यहाँ से बाहर। चलो भाई तुम यहाँ पर बैठ जाओ आराम से और ट्रक को लेके चलते हैं बच्चों। चलो भाई ट्रक वालों जल्दी जल्दी चलो। अरे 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 नो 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 इधर टक्कर मत मारो, बैक करो बैक करो बैक करो बैक करो। चलो फिर चलो इधर साइड में से निकाल लो। चलो आराम से निकालो आराम से, नहीं तो एक्सीडेंट हो जाएगा। चलो अरे वाह देखो बच्चों कितना प्यारा ट्रक है। चलो इसको यहाँ पर छोड़ देंगे और इसको मट्टी पलटा देंगे बच्चों। देखो अरे वाह देखो कितना प्यारा लग रहा है ट्रक चलता हुआ। अरे वाह देखो फिर से लेकर चलेंगे इसको और फिर मट्टी भरकर लेकर आएंगे। चलो इधर खड़ा कर देते हैं फिर से। चलो भाई जेसीबी वालों जल्दी जल्दी मट्टी भरो फटाफट, और गड्ढा हो रहा है वहाँ बहुत। चलो जल्दी जल्दी भरो। अरे वाह चलो बच्चे जब तक ये भरते हैं हम कुछ और देखते हैं बच्चों। और देखो ये क्या है, घोड़ा तंगा। अरे वाह कितना प्यारा घोड़ा तंगा। चलो इसे भी लेकर चलते हैं। अरे चलो चलो ओ इसके अंदर तो छोटा सा भी घोड़ा तंगा है बच्चों। देखो अरे वाह कितना प्यारा। ओ नो नो कहाँ चढ़ गया घोड़ा। अरे नो नो रोको रोको रोको, बैक करो बैक करो बैक करो बैक करो। ओ माय गॉड ये क्या है, कार। अरे वाह कितनी प्यारी कार लग रही है बच्चों। देखो ये कौन सी कार है। अरे वाह पिंक कलर में है। चलो इसे लेकर चलते हैं, ये तो इंग्लैंडिंग कार लग रही है। चलो भाई कार वालों जल्दी जल्दी चलो। देखो बच्चों कितनी प्यारी लग रही है कार, किस किस को अच्छी लगी पिंक कलर की जल्दी से बताओ। चलो इसको यहाँ पर छोड़ देंगे। चलो भाई रोको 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 भाई, रोक लो रोक लो रोक लो यार। और ये देखो बच्चों ये कौन सी कार है बच्चों। अरे वाह चाइनीज़ कार, कितनी प्यारी लग रही है बच्चों। किस किस को अच्छी लगी भी ये भी बता दो जल्दी से। अरे वाह चलो इसको चला कर देख रहे हैं। देखो बच्चों कितनी प्यारी चल रही है तो। अरे वाह कितनी मस्त है बच्चों ये। अरे वाह कितनी गजब की है। ओहो और ये क्या है बच्चों। ओ नो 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 इसको बैक करो बैक करो। और ये देखो बच्चों क्या है, रोड रोलर। अरे वाह कितना प्यारा रोड रोलर है बच्चों। ये तो सड़क इकसार करने में काम आता है बच्चों। देखो अरे वाह इसका तो पहिए भी घूम रहा है और ये भी पहिए घूम रही हैं। वाह चलो इसको इकसार करते हैं, जो ट्रक मट्टी गिरेगा था ना बच्चों उसको इकसार करते हैं। देखो बच्चों ये इकसार करने में काम आता है। अरे वाह देखो इनने तो मट्टी को इकसार कर दिया बच्चों। अरे वाह कितना प्यारा रोड रोलर है बच्चों, इस सड़क बनाने में काम आता है। देखो कितना प्यारा है। चलो बस हो गया, बस रोको रोको रोक लो भाई, रोक लो बस यहाँ पर खड़े हो जाओ। और ये देखो बच्ची क्या है, सुपर स्पीड। अरे वाह कितनी प्यारी सुपर स्पीड है। चलो इसको भी लेकर चलते हैं और देखते हैं बच्चों कैसी चल रही है। देखो कितनी प्यारी लग रही है। मुझे तो मज़ा आ रहा है बच्चों चलाने में। आपको मज़ा आएगा कि नहीं जल्दी से बताओ। अरे वाह देखो बच्चों, ओ अरे वाह कितनी प्यारी लग रही है बच्चों चलती हुई। अरे वाह कितनी गजब की है। और कहाँ जा रही है। ओ नो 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 इधर तो टाइगर है। चलो टाइगर, और टाइगर का टक्कर मत मारो, बैक करो बैक करो। चलो इसकी जान बचा दी हमने टाइगर की बच्चों। चलो इसे भी लेकर चलेंगे। चलो भाई रोक लो रोक लो रोक लो रोक लो रोक लो। अरे वाह ये क्या है बच्चों, ये तो लट्टू है। अरे वाह कितना प्यारा है बच्चों, इसके अंदर लाइटिंग जलती है और ये गाना बजता है बच्चों और ये घूमता है। चलो इसे भी जला कर देखते हैं। अरे वाह देखो बच्चों ये तो घूम रहा है और लाइटिंग भी जल रही है, कितना मस्त लग रहा है। चलो बच्चों फिर से देखते हैं चेक करके। अरे वाह देखो बच्चों कैसे घूम रहा है तो। अरे वाह गाने भी बज रहे हैं बच्चों, देखो लाइटिंग जल रही है, कितना प्यारा लग रहा है बच्चों। किस किस को पसंद आया जल्दी से बता दो बच्चों। चलो बच्चों हमने इसको यहाँ पर रख दिया है और अब ये देखते हैं ये क्या है। अरे वाह ये तो सुपर है बच्चों। ये कौन सी कार है बच्चों, टेलीस्कोपिक कार। अरे वाह बीच में से लचक मार दिया बच्चों। चलो इसको भी लेकर चलेंगे, साइड में से निकालते हैं इसको यहाँ से। अरे वाह देखो बच्चों फिर कैसे चलती है। अरे वाह ये तो भाग रही, ओ टक्कर मार दी बच्चे इसने तो। अरे वाह कितना मज़ा आ रहा है देखो बच्चों। ओह फिर टक्कर मार दी बच्चों, देखो कितनी प्यारी लगती है चलती हुई। अरे वाह फिर टक्कर मारी। अरे वाह मेरे तो मज़ा आ रहा है बच्चों। किस किस को पसंद आया वाला। ओह उधर कार में टक्कर मार दी बच्चे इसने तो। चलो इधर भी देखते हैं। अरे वाह ये क्या है भाई, हिप्पो मार गिराया इसने देखो बच्चों। ओह इसके पहिए कैसे घूमते हैं देखो बच्चों। अरे वाह चारों पहिए घूमते हैं इसके तो, कितनी गजब की है कार ये। चलो फिर से देखते हैं बच्चों, मेरा तो मज़ा आ रहा है। अरे वाह फिर टक्कर मार दी बच्चे इसने तो, कितना मज़ा आ रहा है। किस किस को मज़ा आ रहा है बच्चों जल्दी से बता। अरे वाह इधर क्या मार दिया भाई इसने। ओ ऊँट गिरा दिया बच्चों देखो, और फिर भी पहिए चल रही हैं देखो बच्चों इसके, कितनी गजब की है। और उधर ऊँट गिर चुका है बच्चों, चलो इसको सीधा कर देंगे। अरे वाह कितने प्यारे गैजेट्स हैं बच्चे।